अगर उल्टा कर दो फोन को तो ज्यादा सही एंगल आएगा। अगर उल्टा कर दो तो ज्यादा सही एंगल आएगा उससे। जस्ट सही अरे तो नहीं आएगा वैसे, हमें नहीं आएगा। हमें पूरा फुल वाइड एंगल नहीं चाहिए ना रोहित। उल्टा करके वाइड एंगल कर लो ना। नहीं करना है। दिस इज योर वाइब फॉर संडे नाइट। या ये कैसी वाइब है? मैं तुम्हें एक सिप दे सकती हूँ, दे जरा। बट तुम्हें मेरी जैसे पीनी पड़ेगी और मेरे व्यूअर्स को भी दिखानी पड़ेगी कैसे पीते हैं। तेरे में दिख भी रहा है। थूक मत दी उसमें, आगे टिक्का आ गया। मसाला मंगा ले जरा। मत जला लाइट एक मिनट। यार वो ला दे। दो टिक्के थे ना? 2 टिक्के हैं यार। हाफ टिक्का बोला ना, 2 जगह हाफ टिक्का बोला है। 2 जगह और लाया था। ये ले जा फिर साथ ले आइयो, अकेले अकेले थोड़ी अच्छा खाएंगे। चल मैं खा लूंगी इसका। और भाई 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 2 जगह हाफ टिक्के बोले, एक बार चेक कर लो। और प्याज ला दे, मसाला डाल के जरा, मसाला चटनी। खा रहे हैं टिक्का। क्या है? तो ये भी ले जा, अकेले तो ना खाऊंगा। ये नहीं कि हाँ बेबी मैं खा लेती हूँ, तू मत खा। स्वाद डाल दिया हमने, डकार का इसके अंदर। हवा रुमाली धो लिया है गधा। चटनी दो इधर। मसाला है ना। मोटे तगड़े कुत्ते हैं। तूने हाफ ऑफ 2 क्यों मंगाए? पूरा फुल ही मंगा लेता। ज्यादा आता है। पैसे भी तो ज्यादा लगते हैं। नहीं क्या हुआ? चटनी वो चाहिए ना, मसाला। अबे आ जाएगा रोहित। अरे वो टिक्की के साथ लेके आएगा यार। अरे तो कोई बात नहीं। नहीं नहीं, अरे आ जाएगा, अभी आएगा यार। अरे बाहर ही चले खा लेते हैं। मजा नहीं आ रहा नहीं खाने में। बाहर चले खा ले। हाँ क्या? चलना चल। मसाला मंगा लेता हूँ ना यार। बाहर चले। बाय फ्रेंड्स, हम बाहर जा रहे हैं।